चलो भाई। रोम रोम भाइयों। फूफा नमस्ते। नहीं सारुण के यहाँ कुछ तो गड़बड़ है। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी। और साले साहब क्या हाल चाल है? अरे यार जीजा सॉरी गलती हो गया। अरे यार साले साहब कैसे तुम्हारा लौंडा खास रहा है? साला जब से आए हमारे ऊपर बार बार कूद रहा है। छोड़िए चलिए तुमको पानी पिलाते हैं। आप बैठिए, हम पानी लेकर आते हैं। रुको जरा, सबर करो। अरे यार डॉक्टर साहब, जब तुम छोटा सुई नहीं लगा पाते हो तो इतना बड़ा सुई बार बार काहे ले आते हो? अबे जिस तरह से उसको खांसी आ रही है ना, उसके लिए यही सुई बेहतर रहेगा। बस खाली एक बार ये सुई उसको लग जाए। अबे साले, साला जब से इसका इलाज करने लगे हैं जिंदगी झंड हो गया है एकदम से। डॉक्टर साहब अगर इस बार सुई नहीं लगा पाए तो तुम्हारे नाम से मुकदमा लिखवा देंगे हम। मुकदमा कौन बात के? तुम झोला छाप डॉक्टर हो इसी बात के। साला अगर ऐसी बात है तो उसको सुई लगा कर रहूंगा। हाँ साला एकदम से जीना हराम करके रखे। अब हम सुई नहीं लगाएंगे। जा रहे हैं मरने, ले खुद लगा लेना। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी। बाप रे। चलो भाई। हट साला, तुमको बोले थे बाइक लेकर आओ तो तुम खांसते कूदते आ रहे हो। आज रोज डे गर्लफ्रेंड के पास कैसे जाएंगे? अबे तू टेंशन मत ले, मेरे पास जाने का जुगाड़ है। कौन सा जुगाड़ है बे? ये वाला जुगाड़ है। साले तू बैठो ऊपर। तो गड़बड़ है दया। हैप्पी रोज डे बेबी। थैंक यू बेबी। चुप रहो, भैया अंदर हैं। और अभी तो रुको। अबे साले, सारी बात